अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अच्छा स्टूडेंट्स, आज हमने 10th क्लास फिजिक्स चैप्टर नंबर 11 जिसका नाम है साउंड, इस चैप्टर के न्यूमेरिकल स्टार्ट करने हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट न्यूमेरिकल है 11.1। ए नॉर्मल कन्वर्सेशन इन्वॉल्व्स साउंड इंटेंसिटी ऑफ अबाउट 3.0 मल्टीप्लाई 10 की पावर -6 वाट पर मीटर स्क्वायर। ये आपको आई की वैल्यू दे दी है। व्हाट इज द डेसिबल लेवल फॉर दिस इंटेंसिटी, और हमें यहाँ पूछ रहा है कि डेसिबल लेवल क्या होगा इंटेंसिटी का। व्हाट इज द इंटेंसिटी ऑफ द साउंड, फिर हमें उसमें इंटेंसिटी पूछी है फॉर 100 डेसिबल और साउंड लेवल दे दी है। ठीक है, तो चलो चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। यहाँ देखें गिवन डाटा में सबसे पहले इंटेंसिटी दे दी है हमें उससे। ठीक है, इंटेंसिटी के बाद रेफरेंस इंटेंसिटी भी दे दी है हमें उसने। ठीक है, ये रेफरेंस इंटेंसिटी जो है ये आपने याद रखनी है वैल्यू। ठीक है, और फाइंड क्या करना है, फर्स्ट पार्ट में हमने साउंड लेवल। ठीक है, तो साउंड लेवल को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एल माइनस एल नार से। ठीक है, और ये कंप्लीट फार्मूला जो है ये क्या, एल माइनस एल नार इक्वल है 10 log आई ओवर आई नार। ठीक है, तो हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे। ठीक है, तो जैसे ही इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो ये आ गया 10 log आई की वैल्यू आ गई 3.0 मल्टीप्लाई 10 की पावर -6। ये इंटेंसिटी की वैल्यू थी, और रेफरेंस इंटेंसिटी की वैल्यू आपने याद करनी है 10 की पावर -12। ठीक है, तो यहाँ आपने 10 log और ये 10 की पावर -12 ऊपर आके क्या हो गया, पॉजिटिव का वैल्यू हो गया। ठीक है, तो -6 प्लस 12 में से निकाल दिए तो 10 की पावर क्या आ गया, 6 आ गया। ठीक है, तो एल माइनस एल नार इक्वल आ गया 10 log मल्टीप्लाई हो गया अंदर। ठीक है, तो log 3.0 अगर मल्टीप्लाई हो तो यहाँ प्लस आता है। ये आपने लॉग लगाते भी पढ़े थे 9th क्लास में। ठीक है, तो प्लस log 10 की पावर 6 आ गया। ठीक है, ये आ, तो अब आपने क्या पढ़ा था वहाँ, आपने ये पढ़ा था कि अगर अब आपने log 3.0 निकाला यहाँ, तो ये आ गया 0.477 प्लस 6 जो है ये पहले आ जाएगा। पावर लॉ लगा इधर, लॉग लगाताम में 6 पहले आ गया, और log 10 जो है ये आप कैलकुलेटर पे करेंगे तो 1 आएगा। ठीक है, तो इसलिए हमने log 10 जो है वो 1 आना था वो नहीं लिखा। अगर आप लिख भी लेंगे इधर तो 6 1 से मल्टीप्लाई होकर 6 ही आएगा। तो 6 और 0.477 प्लस 6 इन दोनों को ऐड कर दिया हमने, तो हमारे पास क्या आ गया। ठीक है, तो हमारे पास 6.477। ठीक है, और इसे हमने बाद में 10 से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया, 64.77। ठीक है, तो हमारे पास फर्स्ट आंसर आ गया एल माइनस एल ना 64.8 डेसिबल। डेसिबल आपने जरूर लिखना है क्योंकि ये साउंड लेवल का यूनिट है। पार्ट बी की तरफ चलते हैं। पार्ट बी में क्या कह रहा है, पार्ट बी में साउंड लेवल दे दिया इसने 100 डेसिबल, और रेफरेंस इंटेंसिटी की वैल्यू आपने याद रखनी है। फाइंड क्या करना है हमने, इंटेंसिटी। तो सेम यही फार्मूला लगेगा। ठीक है, तो यहाँ सबसे पहले एल माइनस एल नॉट ये फार्मूला आ गया, वैल्यू पुट कर दिया आपने 10 की पावर -12 रेफरेंस इंटेंसिटी की वैल्यू लगना। और यहाँ क्या हो गया कि 10 जो है इस तरफ जाके डिवाइड होगा, यहाँ मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ आके ये डिवाइड हो गया। ठीक है, तो 10 10 100, तो यहाँ आ गया 10। ठीक है, और बाकी ये log आई, तो जब आपने लाख लगातार पढ़े हैं बटे से कोई चीज़ ऊपर जाती है तो वहाँ माइनस लगता है, तो -log 10 की पावर -12 आ गई। ठीक है, इसके बाद log आई माइनस, और ये जो -12 है पावर में, तो ये स्टार्ट में आ जाएगी, तो -12 log 10 आ गया, तो माइनस माइनस क्या हो गया, +12 log 10 आ गया। तो 10 इक्वल है log आई +12। क्योंकि log 10 जो है वो 1 के इक्वल होता है, आप कैलकुलेट भी करके देख सकते हैं। तो 10 + 12 जो है इस तरफ आके क्या हो गया, -12। तो 10 में से -12 निकाले तो हमारे पास क्या आ गया, -2 log आई के इक्वल आ गया। तो उसके बाद हमने log को खत्म करना है, तो आपने 9th क्लास में पढ़ा है कि टेकिंग एंटी लॉग ऑन बोथ साइड, दोनों तरफ एंटी लॉग लेंगे। तो ये आ गया एंटी लॉग -2 log आई और साथ एंटी लॉग ऑफ। तो यहाँ एंटी लॉग से लॉग कैंसिल होगा, तो क्या बचा, सिंपल हमारे पास आई बच गया। और एंटी लॉग -2 कैलकुलेटर पे आप निकालें शिफ्ट प्लस लॉग। ठीक है, यानी पहले शिफ्ट प्रेस करें फिर लॉग प्रेस करें और साथ लिख दें -2, तो आपके पास आ जाएगा 0.01। तो आई की वैल्यू क्या होगी इंटेंसिटी की, 0.01 वाट पर मीटर स्क्वायर इसका यूनिट है।
तो लास्ट में स्टूडेंट्स आपने रिजल्ट जरूर लिखना है, ठीक है। रिजल्ट में दोनों आंसर जो हमने निकाले वो आपने लिख देने। सेकंड मेडिकल है, इफ एट अनारकली बाजार लाहौर इंटेंसिटी लेवल ऑफ साउंड इज 80 डेसिबल, ठीक है, व्हाट विल बी द इंटेंसिटी ऑफ साउंड देयर। तो हमने इंटेंसिटी फाइंड करनी है, साउंड लेवल इसमें दे दी, साउंड इंटेंसिटी दे दी 80 डेसिबल, रेफरेंस इंटेंसिटी की वैल्यू आपने याद करनी है और फाइंड क्या करनी है, इंटेंसिटी हमने फाइंड करनी है। तो यही फार्मूला लगेगा, जस्ट आपने वैल्यू पुट करनी है। वैल्यू पुट की तो साउंड लेवल आ गया 80, 10 log आई वैसे आ गया क्योंकि आई तो फाइंड करना है और आई नॉर की वैल्यू आ गई 10 की पावर -12। तो 10 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो 10 8 18, तो 8 आ गया, ठीक है। तो यहाँ log आई, अब वो 10 की पावर -12 है तो ये नीचे आके log आई, और जब वो ऊपर आएगा तो माइनस log 12 की पावर -12, क्योंकि यहाँ लॉ ऑफ लोगारिथम लगा। आपने 9th क्लास में पढ़ा था कि जब बटे से ऊपर कोई चीज आती है log में, ठीक है, log और बटे से कोई चीज हम ऊपर लाएं तो वहाँ माइनस लगता है, -log 12 की पावर -12, और माइनस, और ये -12 जो है ये फर्स्ट स्टार्ट में आ गया। नेक्स्ट स्टेप में माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, 8 इक्वल आ गया log आई +12। तो क्योंकि log 10 जो है वो किसके इक्वल आएगा, 1 के, तो 1 12 से मल्टीप्लाई होके 12 ही आ गया। तो 12 जो है इधर आके क्या हो गया, 8 -12 क्या आ गया, -4 इक्वल है log आई, ठीक है। तो आ गया आपने टेकिंग एंटी लॉग ऑन बोथ साइड, तो एंटी लॉग लेंगे तो ये आ गया एंटी लॉग -4 log आई एंटी लॉग से log कैंसिल हो गए तो हमारे पास क्या आ गया, आई आ गया। और ये 1 मल्टीप्लाई 10 की पावर -4, यहाँ आप कैलकुलेटर पे लिखेंगे एंटी लॉग -4, तो आपके पास आंसर आ जाएगा 10 की पावर -4, और वाट पर मीटर स्क्वायर किसका यूनिट है, इंटेंसिटी का। ये बात आपने नहीं बोली। एट ए पार्टिकुलर टेम्परेचर द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर इज 330 मीटर पर सेकंड, ठीक है, यानी वी हमें दे दिया। इफ द वेवलेंथ ऑफ ए नोट इज 5 सेंटीमीटर, ठीक है, वेवलेंथ यानी लैम्डा दे दी है। कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड वेव, हमने एफ फाइंड करना है। इफ इज द फ्रीक्वेंसी इज इन द ऑडिएबल रेंज ऑफ द ह्यूमन एयर, कह रहा है ये जो फ्रीक्वेंसी है ये इंसानी कान की सुन सकता है, ठीक है। तो ये हम आंसर निकाल के फिर ही देखेंगे, चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। टी की वैल्यू दे दी है 330 मीटर पर सेकंड, लैम्डा दी है 5 सेंटीमीटर, जिसे हमने 100 से डिवाइड किया तो ये आ गया 0.05 मीटर, क्योंकि सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 100 से डिवाइड करते हैं, जो हमने किया है। फाइंड क्या करना है, हमने फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है। तो वेव इक्वेशन का फार्मूला क्या है, वी इक्वल है एफ लैम्डा। तो हमने क्या फाइंड करना है, एफ फाइंड करना है, तो हमारे पास आ गया वी ओवर लैम्डा इक्वल एफ के, क्योंकि लैम्डा इस तरफ जाके डिवाइड होगा। तो एफ इक्वल आ गया वी ओवर लैम्डा, इसमें वैल्यू कुछ की, एफ इक्वल आ गया, वी की वैल्यू क्या थी 330 और लैम्डा की क्या थी 0.05, तो ये क्या आ गया हमारे पास 6600। इसे हमने साइंटिफिक नोटेशन में लिखा तो ये आ गया 6.6 मल्टीप्लाई 10 की पावर 3 हॉर्स। तो ठीक है, ये फ्रीक्वेंसी निकल आई। तो लास्ट में हमने लिखना फिर यस दिस फ्रीक्वेंसी इन दी ऑडियो रेंज ऑफ दिस ह्यूमन एयर, ठीक है, यानी ये इस इतनी फ्रीक्वेंसी की जो रेंज है वो इंसानी कान सुन सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट डॉक्टर काउंट 72 हार्ट बीट्स इन 1 मिनट, ठीक है, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी एंड पीरियड ऑफ द हार्ट बीट्स। तो चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। इक्वल है 72 हार्ट बीट्स, टाइम कितना है 1 मिनट, तो 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं 60 सेकंड। फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है हमने और टाइम पीरियड फाइंड करनी है। तो फ्रीक्वेंसी फाइंड करने का फार्मूला यहाँ एफ इक्वल है एन ओवर टी, ठीक है, नंबर ऑफ हार्ट बीट्स ओवर टाइम। नंबर ऑफ हार्ट बीट्स 72 है, टाइम क्या है 60, उससे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ गया फ्रीक्वेंसी 1.2, फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या है हर्ट्ज, वो आ गया सर। दूसरी तरफ हमने टाइम फाइंड करना है, वो क्या है टी इक्वल है 1 ओवर एफ, यानी फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का रेसिप्रोकल है। एफ की वैल्यू खुद की 1.2, और इसे डिवाइड किया तो टाइम पीरियड क्या आ गया 0.833 सेकेंड। A marine survey ship sends a sound wave straight to the seabed. It receives an echo 1.5 second later. The speed of sound in seawater is 1500 मीटर पर सेकंड। Find the depth of the sea air की पोजीशन, ठीक है, यहाँ हमें उसने टाइम बता दिया है, ठीक है, और स्पीड ऑफ साउंड बताई है सी वाटर में 1500 मीटर पर सेकंड, यानी वी बता दिया। फाइंड द डेप्थ ऑफ द सी एयर दिस पोजीशन, और हमें क्या है कि आप गहराई फाइंड करें, ठीक है, समुद्र की गहराई की बात कर रहा है। हमें टाइम दिया 1.5 सेकंड,
ठीक है, उससे 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ गया 0.757। 2 से डिवाइड क्यों किया, क्योंकि जब वो साउंड इको भेजेगा समुद्र की गहराई में तो उससे जितना टाइम जाते हुए लगेगा उतना ही वापस आते हुए लगेगा, तो इसलिए हम 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास सिंगल टाइम निकल आएगा। ये 0.75 उसे समुद्र में जाते हुए, गहराई में जाते हुए लगे, फिर वो रिफ्लेक्ट होके वापस आई तो फिर इतना ही टाइम लगा, तो जो क्या बन जाता है 1.5 इसलिए हमने उसे 2 से डिवाइड करके 0.75 निकाला। वेलोसिटी कितनी है, यानी स्पीड कितनी है, 1500 मीटर पर सेकंड, वाटर की स्पीड जो है। फाइंड क्या करना है हमने, डेप्थ फाइंड करना था, उसे आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वैस इक्वल है वी टी, ये फार्मूला पढ़ा आपने स्पीड का, तो सिंपल हमने वैल्यू पुट की है तो हमारे पास क्या आ गई है, डेप्थ 1125 मीटर, ये गहराई आ गई है। तो चलते हैं नेक्स्ट मेडिकल की तरफ। Clapped his hand near a cliff and heard the echo after 5 seconds। ठीक है, यानी एक स्टूडेंट ने ताली बजाई है, ठीक है, और उसे अपनी आवाज जो ना वो 5 सेकंड के बाद सुनाई दी है। क्लैपिंग की आवाज, यानी एक दफा उसने क्लैप किया तो 5 सेकंड बाद उसे जाके फिर गूंज सुनाई दी है। What is the distance of the cliff from the student if the speed of sound is taken at 346 मीटर पर सेकंड? स्पीड ऑफ साउंड दे दिया हमें, टाइम दे दिया, पहले की तरह हमने अब डिस्टेंस निकाल है। ठीक है, यानी आप किसी भी पहाड़ी के करीब खड़े होके ऊंची से आवाज देते हैं तो आपको कुछ देर बाद अपनी ही आवाज दोबारा सुनाई देती है। ठीक है, तो वैसे ही यहाँ उसने कहा है कि एक स्टूडेंट जो है वो क्लैप करता है अपने हाथों से, ठीक है, तो दोबारा 5 सेकंड के बाद वो आवाज सुनता है। तो कह रहा है कि डिस्टेंस कितना है स्टूडेंट्स का उस क्लिफ से, ठीक है, उस पहाड़ी से उसका डिस्टेंस कितना है अगर स्पीड की जो साउंड है वो 340 मीटर पर सेकंड हो। तो चलते हैं सोल्यूशन में। गिवन डाटा में हमें टाइम दिया था 5 सेकंड, से 2 से डिवाइड किया तो क्या आ गया 2.57। वेलोसिटी कितनी है 346 मीटर पर सेकंड। फाइंड क्या करना था, एस, तो वही फार्मूला लगेगा, एस इक्वल है वी टी। हमने वैल्यू पुट की तो हमारे पास आंसर आ गया 865 मीटर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट मेडिकल। A ship send out ultrasound and return from the seabed and is detected after 3.42 seconds. If the speed of ultrasound through seawater 1531 मीटर पर सेकंड, what is the distance of the seabed from the ship? ठीक है, तो यहाँ भी डिस्टेंस निकाल, तो चलिए चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। गिवन डाटा में हमें सबसे पहले इसने टाइम दिया 342, उसे हमने 2 से डिवाइड किया तो हमारे पास आ गया 1.717। वेलोसिटी यानी स्पीड कितनी है, 1531 मीटर पर सेकंड। फाइंड क्या करना है, एस, तो सिंपली वही फार्मूला है, इक्वल है वी टी, और इसमें वैल्यू पुट की तो हमारे पास क्या आएगा, आंसर आ गया 2615 मीटर। ठीक है, तो नेक्स्ट आपने रिजल्ट लिखकर उसमें आंसर जरूर लिख देना, तो आपके इंशाल्लाह पूरे नंबर आएंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं न्यूमेरिकल नंबर 8 की तरफ। The highest frequency sound human can hear is about 20,000 hertz. What is the wavelength of sound in air at this frequency at a temperature कितना 20 डिग्री सेंटीग्रेड? What is the wavelength of the lowest sound we can hear of about 20 hertz? Assume the speed of sound in air 20 डिग्री सेंटीग्रेड is 343 मीटर पर सेकंड। चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। गिवन डाटा में उसने हमें फ्रिक्वेंसी दी है 20,000 हर्ट्ज, एफ टू कितनी है 20 हर्ट्ज, और बोला स्पीड की कितनी दे रहा है 343 मीटर पर सेकंड। यहाँ हमने वेवलेंथ फाइंड करनी है लैम्डा वन, वेवलेंथ फाइंड करनी है लैम्डा टू। तो हम फार्मूला लगाते हैं वी इक्वल एफ लैम्डा, यानी एफ वन लैम्डा वन से मुराद है फ्रीक्वेंसी वन एफ वन की यूज की है। ठीक है, और लैम्डा वन निकालेंगे इधर तो ये इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उस तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो वी की वैल्यू क्या आ गई 343 और डिवाइड हो गया 20,000 से, तो हमारे पास आंसर आ गया 1.71 मल्टीप्लाई 10⁻² मीटर। ठीक है, यहाँ से साइंटिफिक नोटेशन में लिखा है, तो यहाँ से डेसिमल जो है ये हम जीरो के पास लेकर आए, तो इसलिए हम लेफ्ट से राइट आए हैं तो 10⁻- में आएगी। वही फार्मूला वी इक्वल एफ टू लैम्डा टू, यहाँ एफ टू यूज इसलिए किया कि हमने फ्रिक्वेंसी टू की वैल्यू यूज की है तो 20 आ गई, यहाँ आके ये डिवाइड हो गया तो हमारे पास आ गया 7.15 मीटर। जैसे आप राउंड ऑफ करके लिखेंगे तो लैम्डा टू आ गया 1.7 मीटर। ये दोनों आंसर आपने रिजल्ट में लिख देने हैं। गिवन डाटा न्यूमेरिकल नंबर 9 क्या है, फ्रिक्वेंसी दी है हमें इसने 2 किलो हर्ट्ज, तो आपको पता है कि किलो क्या होती है 10⁻³ प्रीफिक्स है, तो ये आ गया हमारे पास। तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई 35 सेंटीमीटर, इसे हमने 100 से डिवाइड किया तो हमारे पास मीटर में आंसर आ गया। ठीक है, यानी सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना हो तो 100 से डिवाइड करते हैं।
डिस्टेंस क्या आ गया 1.5 किलोमीटर, तो किलो क्या है 10 की पावर 3 कहते हैं किलो। ये बड़ी फिक्स आपने 9th क्लास में पढ़े थे। यहाँ हमने टाइम फाइंड करना है, तो वही फार्मूला लगाएं। फार्मूला क्या है, v इक्वल एफ लैम्डा। ठीक है, लगाने के बाद यहाँ v इक्वल है एफ लैम्डा, और f की वैल्यू आपके पास है 2 मल्टीप्लाई 10 की पावर 3, लैम्डा की वैल्यू है 0.35। दोनों को मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया हमारे पास 0.7 मल्टीप्लाई 10 की पावर 3 मीटर पर सेकंड। तो दोबारा ये हमने v फाइंड किया। तो अब हम s इक्वल है vt, यहाँ v की वैल्यू हमारे पास है, ठीक है, और टाइम हमने फाइंड करना था, s की वैल्यू भी है, तो ये हमने दोनों वैल्यू पुट की है। तो ये वैल्यू जाके उस तरफ जाके डिवाइड होगी, हमारे पास टाइम निकला आ गया 2.17। ठीक है, यहाँ पर स्टूडेंट्स आपके नॉन न्यूमेरिकल खत्म हो गए हैं।